हाय अल्लाह सवेरे सवेरे खा गया मैनू ए दंदी इड्डी जोर दी उठ तू कुट भी खानी मेरे को निक्का या हैगा तू एक चन्न ते को सही नहीं जानी मेरे को आई इतनी जोर से कट क्या कर तेरी अपनी मंजी ते जा चल चल अपने सोफे ते जा मेरे पास क्यों आ गए हो हैं मैं नहीं बोलती आपके साथ छोड़ो मेरा तेरी